नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पे इतनी भीड़ क्यों जानलेवा बन गई? ये रही पूरी कहानी। महाकुंभ की वजह से स्टेशन पे बहुत ज्यादा भीड़ हो गई, जिससे भगदड़ मच गई। ट्रेन लेट हो रही थी और अचानक प्लेटफॉर्म बदलने से लोग घबरा गए। लोग सीढ़ियों पे गिरने लगे। आखिर में 18 लोगों की जान चली गई, जिनमें बच्चे और महिलाएं भी शामिल थीं। 25 से ज्यादा लोग घायल हो गए। रेस्क्यू टीम्स पहुंच गई, लेकिन कई लोगों के लिए बहुत देर हो चुकी थी। सरकार जांच कर रही है और मुआवजे की बात चल रही है। क्या हम इस हादसे से कुछ सीखेंगे या फिर ये दुर्घटना फिर से होगी? भीड़ भाड़ वाली जगहों पे सावधान रहें। आपकी और दूसरों की सुरक्षा इसी पे निर्भर करती है। जरूरी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें।